الآن ستأتي مصلحة الاتفاق الركنية ستلعب الآن. अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये एक 14 इंच की एलईडी है। इसे मैं ऑन करता हूँ। इसमें ये बोर्ड लगा हुआ है TPRD 8503 PB 816 TPRD 8503 PB 816। तो ये इसमें बोर्ड लगा हुआ है। ये मैं इसे ऑन करता हूँ और ये HDMI लगाता हूँ। इसके सामने डिस्प्ले तो आ गया है, आप देख सकते हैं डिस्प्ले आ रहा है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रही, साउंड नहीं आ रहा। तो इसके सबसे पहले मैंने स्पीकर चेक किए हैं। स्पीकर मैंने एक्स्ट्रा लगाए हैं और लगाए हैं ठीक वाले, लेकिन कोई साउंड वगैरह नहीं आ रहा। तो इसमें क्या मसला हो सकता है, इसकी आईसी ख़राब हो सकती है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने यहाँ पे चेक कर लेना है। ये आपने हैंड फ्री लगा के इधर चेक कर लेना है यहाँ पे साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा। अगर आ रहा है तो ठीक है। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने एक आईसी लेनी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आईसी है, मुकम्मल मॉड्यूल है साउंड सिस्टम। ये आपको सस्ता मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप इजीली परचेज़ कर सकते हो, ऑनलाइन ऑर्डर कर सकते हो। बहुत ही सस्ता आपको मिल जाएगा वहाँ से अगर आप परचेज़ करेंगे। तो इसको कैसे लगाना है ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो सबसे पहले आपने यहाँ पे देख सकते हैं इसको आपने 5 वोल्ट देने हैं। मैं 5 वोल्ट इधर से भी दे सकता हूँ, लेकिन इसके साथ अगर आप बेस्ट है 7805 लगाएं। तो कैसे लगाना है, 7805 यहाँ लगाना है, उससे 12 वोल्ट आगे 5 वोल्ट बनेंगे। और वहाँ से यहाँ आपने इनपुट देना है सिग्नल, इसको वो कैसे देना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। और यहाँ पर आपने स्पीकर लगा देने हैं। तो इसे हम लगाते हैं। चलिए, आप अगर आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल बटन को लाजमी प्रेस कर देना, ताकि आपको जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आपको जल्दी मिल जाए। थैंक यू, लाइक ज़रूर कीजिएगा। ओके, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी मॉड्यूल किट है और ये भी मैं इसका भी लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में नीचे, वहाँ से ये भी आप परचेज़ कर सकती है। 7805 है। इसको किस तरह लगाते हैं, इसको लगाने के लिए आपने ये आप देख सकते हैं यहाँ पे आपने इस साइड पे 12 वोल्ट देने हैं, पॉजिटिव दरमियान वाला ग्राउंड होगा और ये 5 वोल्ट आपको आउट में देगा। तो आपने यहाँ पे इस तरीके से लगाना है इसको। ऐसे। तो इसे मैं टांक लगा देता हूँ, सोल्ड कर देता हूँ। ये सिग्नल वाली तार है। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मैंने इसे लगा दिया है। ये यहाँ पे मैं इसे 12 वोल्ट दे दूँगा और ये सिग्नल वाली तार है। सिग्नल आपने कहाँ से उठाना है। और ये जो है ये स्पीकर वाली मैंने एक ही तार बना दी है, दोनों को दे दी है। दोनों को इधर इकट्ठा कर देना है आपने। ये वाले स्पीकर इसके साथ लगा देने हैं और इससे एक ही तार आपने निकाल लेनी है और इसको यहाँ पे दे देनी है आउट पे। ये आउट प्लस माइनस एक ही तार बना के इधर दे देनी। और ये जो सिग्नल वाली है आपने किधर लगानी है, इस बोर्ड को मैं ऊपर उठाता हूँ। स्टॉप नहीं करना।
ये जो आप देख रहे हैं, इधर दिखा, ये वाला जो ईयरफोन आउट है, यहाँ पे आपने ये सिग्नल वाली तार लगानी है कुछ इस तरीके से यहाँ पे। ये अवस्था ओके। और ये दोनों 12 वोल्ट, ये आप कहीं भी दे सकते हैं, 12 वोल्ट प्लस माइनस। ओके, अब हम मैं इसे यहाँ पे लगा देता हूँ। ठीक है, तो अब ये मैं इसको ऑन करता हूँ। ये रेड लाइट आ गई, ये वाला स्पीकर उतार देंगे। बैक लाइट आ गई है। تمرر الآن من سلطان الغنام يلعب كرة إلى بيتروس आवाज़ आ रही है مررها إلى الغنام ولكن الكرة خاطئة، كرة خاطئة، और नीचे डिस्प्ले भी आ रहा है। محاولة التقدم من سلطان الغنام والكرة إلى خارج الركن। तो इस तरह से आप ये मॉड्यूल लगा के आवाज़ ला सकते हैं किसी भी बोर्ड में। ये बोर्ड 30 PRD 8503 PB 816। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नया हम सीखेंगे, इंशाल्लाह नया करके आपको दिखाएंगे। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, अगर अच्छी नहीं लगी तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।